एक बार एक बिल्ली और एक छोटा कुत्ता एक ही घर में रहते थे। बिल्ली घमंडी और आलसी थी, जबकि कुत्ता मिलनसार और चंचल था। एक दिन कुत्ते को कुछ खाना मिला और उसने उसे बिल्ली के साथ बांट दिया। बिल्ली को पहले की अपनी बेरुखी पर शर्मिंदगी महसूस हुई और उसने कुत्ते का शुक्रिया अदा किया। उस दिन से वे सबसे अच्छे दोस्त बन गए और हमेशा एक दूसरे की मदद करते रहे। शिक्षा, दयालुता सच्ची दोस्ती का निर्माण करती है।